गुड मॉर्निंग मारा गुजराती भाईओ ने। आई होप कि तमे मजा में हशो अने आगळ पण रहेशो। तो मारा गुजराती भाईओ ने अने दरेकने जणाववानुं कि आपणी फ्री फायर में एक नवुं इवेंट आव्युं छे, 2 बर्ड्स 1 स्टोन। एमां 2 बंडल छे, एक मेलनुं छे अने एक फीमेलनुं छे। ब्लड बूस्टर करीने एक फीमेलनुं बंडल छे अने इविल स्लेयर करीने एक मेलनुं बंडल छे। तो आई होप कि तमे आ बंडल काढवा माटे उतावळा हशो ज अने थवुं ज जोईए, केम के केटला मस्त बंडल छे यार। तो इवेंट खोलीने जोईए, अंदर जईए चलो। तो आ छे यू बर्ड्स 1 स्टोन बंडल अने एनुं इवेंट अने 2 लाइनों छे ने, अपर लाइन के लिए स्पिन और बॉटम लाइन के लिए स्पिन। मतलब बंने साथे पण मारी शको स्पिन अने बंने अलग अलग पण मारी शको। एक स्पिन थाय छे अहींथी बराबर, अहींथी एक सिंगल लाइन करी शको स्पिन, अथवा क्लिक कटाई नाखो तो सिंगल लाइन में थशे अने क्लिक राखो तो डबल लाइन में थशे। सिंगल लाइन स्पिन 9 डायमंड थशे, 9 डायमंड में एक स्पिन थशे अने डबल करशो साथे तो 12 डायमंड में थशे, एटले 30% डिस्काउंट। तो ए बंने साथे मारीए ने यार तो सारूं रहेशे ने। 6 स्पिन में गेरंटेड प्राइस, એટલે કે તમે 6 स्पिन मारशो तो गेरंटी साथे तमारे एक ग्रांड प्राइस तो तमने मळशे ज। एटले ग्रांड प्राइस में एक तो लूट बॉक्स है, एक मेलનું बंडल, एक फीमेलનું बंडल अने 2 इमोट है। तो 6 में तमारे 100 स्पिन करशो तमे એટલે कोई भी एक तमारा वस्तु खुली ज जशे। बीजी टट्टी वस्तुओं है साथे, डायमंड रॉयल है, वेपन रॉयल वाउचर, इन्क्यूबेटर है अने बीजा गनना बॉक्स है। तो बने त्या सुधी तमे बंने साथे स्पिन मारजो, बंने क्लिक साथे राखीने बारनी स्पिन करजो। 6 स्पिन करशो એટલે तमारे एक बे तो ग्रांड गेरंटी साथे खुली जशे। त्यां सुधी बीजी टट्टी वस्तुओ खुलशे, बीजी तो शुं। तो चलो, मारी पासे तो डायमंड नहीं એટલે હું તો સ્પિન નથી મારવાનો। કદાચ ટોપઅપ કરાવું તો કદાચ મારીશ, વિચારીએ છીએ પછી। પણ તમે તારે ઈચ્છા હોય કે બંડલ કાઢવું છે તો કાઢજો, મફતના ભાવ જ કહેવાય આમ તો। તમારે એટલા બધા કોઈ વધારે ડાયમંડ નહીં જાય। બાકી ઘરના છે યાર, આગળ સ્પિન વધારી પણ દે, નક્કી નહીં અત્યારે 12ની કરે, પછી અત્યારે 9ની છે, પછી 19ની કરે, પછી કદાચ ફેડરેબલ લઈને જેમ પણ કરી શકે। તમારી ઈચ્છા, તમારે કાઢવું ના કાઢવું તમારી મરજી। तो मारी तो काम है तमारे माहिती आपवानुं ने जणाववानुं इवेंट विषे। तमे तमने जणाव्युं। आगळ बंडल निकाळो, बंडल सारूं छे, खराब नथी एवुं पण ना कही शकाय। बंडल बंने सारा छे, काढो। अने नवा होय तो मारी चेनलने सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेर करो। हजी नवी चेनल छे मारी, 1000 सब्सक्राइबर जल्दी पूरा करावो। अने मारा गुजराती भाईओने नम्र विनंती के 1000 सब्सक्राइब जल्दी पूरा करावजो यार, એટલે આગળ હું તમારા માટે गिव अवे पण करी શકું। तो आज मारे आटલું જ। મળીએ એક નવા વિડીયોમાં નવા કન્ટેન્ટ સાથે। ત્યાં સુધી જય માતાજી।